Hello students, I hope you all are well and safe at your home. So let's start today's session, this session for third class and subject science, chapter number 5, birds. Chapter name, birds. Lecture number 2 and topic will be class of birds, nest of birds and after then we will do homework solution and book exercise. And in the last, we will do in notebook, class of notebook. What will we do? Question answer. Okay. हम सबसे पहले पढ़ेंगे class of birds के बारे में, bird पक्षियों के पंजे के बारे में, nest of birds, birds के घोंसले के बारे में, उसके बाद homework solution करेंगे and then book exercise करेंगे, उसके बाद हम last में question answers करेंगे. Okay. Now, I will tell you about class. So, today we will talk about class. Class yani ki panji. Class yani ki panji. So, we have human bodies. Main insano ki baat kar rahi hu. We have two hands and two legs. Two hands and two legs. Okay. We have two hands and two legs, but bird have two feet. Bird have two feet. Two feet and four toes. Two feet, four toes. We have two hands and two legs. Just like we use our hands and legs, they use their claws. They use their claws to catch and eat food. किस लिए use करते हैं? To catch and eat food. Number one and number two is to protect. अपने आप को बचाते हैं वो, protect करते हैं. To protect themselves from their T-H-E-I-R, their enemies. E-N-E-M-I-E-S. Okay. तो class से क्या use होता उनका? किस लिए उनके लिए हेल्पफुल है? टू कैच एंड ईट फूड. वो कैच पकड़ते हैं और उसको खाते हैं अपने भोजन को. नाउ सेकेंड इज टू प्रोटेक्ट देमसेल्फ. अब वो अपने आप को भी प्रोटेक्ट करते हैं किससे? फ्रॉम देयर एनिमीज, अपने दुश्मन से. नाउ यू ऑल नो बर्ड्स हैव हाउ मेनी फीट? टू फीट. यस दे हैव two feet and how many toes? Yes dear students, there are four toes each. यानी कि ऐसा दिखाई देगा आपको, like this. And one more thing, एक चीज और. The class of bird tell us about their living habits. और हमें ये class जो है क्या बताते हैं? उनकी birds की living habit. H-A-B-I-T-S. Living habits. Class हमें क्या बताते हैं? Living habits. Class कैसे होते हैं? Two feet and four toes. और हमारे कितने? Two hands and two legs. Class किस क्या use है उनका? क्या help करते हैं? To catch the catch and eat food, to protect themselves from their enemies. और हमें क्लास देखने के बाद में बर्ड्स के क्या पता लगता है? उनकी लिविंग हैबिट्स. क्या पता लगता है? लिविंग हैबिट्स. सो नाउ वी विल डिस्कस अबाउट क्लास ऑफ P-E-R-C-H-I-N-G मीन्स perching birds. Perching birds.
You all are know who is perching birds. Yes, they are crow, very good. Pigeon, P-I-G-E-O-N, pigeon, and yes, next is sparrow, S-P-A-R-R-O-W. Now you can see. क्लास ऑफ पर्चिंग बर्ड्स. पर्चिंग बर्ड्स में कौन कौन आते हैं? क्रो, पिजन, स्पैरो. कौन कौन आते हैं? क्रो, पिजन एंड स्पैरो. और भी बहुत आते हैं बट आप इनको अच्छे से जानते हो इसीलिए मैंने लिखा है. नाउ यू कैन सी ऑन योर स्क्रीन क्लास ऑफ क्रो. किसके हैं ये पंजे? क्रो के. नाउ यू हैव सीन हियर. You can see here, they have three toes in front of one short toe. यहाँ पे देख रहे हैं ना, three हैं और ये यहाँ पे one है. Little raised up at the back, जरा सा थोड़ा सा ऊपर उठ के ये आपका back side में है इसके. This type of claws help them to grip द ब्रांच ऑफ द ट्री, कि उसको ऐसे पकड़ने में उसको ग्रिप बनाने में हेल्प करते हैं. ये थ्री इस साइड में हो गए, एक आपका वन जो है इस साइड में है. एंड वाइल सिटिंग एंड इवन वाइल स्लीपिंग, बैठने में और सोने में ये ग्रिप उनकी जो है पेड़ को पकड़ के, ग्रिप से पकड़ के रखते हैं, गिरते नहीं हैं जिनकी वजह से. तो इनके ये इस तरह के क्लॉज होते हैं, इस तरह के पंजे होते हैं. नाउ यू कैन सी नेक्स्ट क्लॉज. दिस क्लॉज फॉर पिजन, ये जो है ये क्लॉज है पिजन के. पिजन के भी सेम ऐसे हैं, देखो. यू कैन सी हियर, हियर थ्री एंड हियर वन. एक यहाँ पे है और ये उस साइड में है आपके, देखो. ओके, हैव यू सीन? यस. Now we will talk about class of pring, P-R-E-Y-I-N-G, praying birds, P-I-R-D-S. We will talk about class of praying birds. अभी हमने इससे पहले क्या पढ़ा था? Perching birds. Now we will discuss about praying birds. Who are praying birds? कौन होते हैं praying birds? Yes, eagle. Number second, vulture. T-U-R-E. Okay. Eagle and vulture. ये इनके पंजे कैसे होते हैं? इनके पंजे ऐसे, थोड़े ऐसे, जैसे आपको बताया था हमने इस साइड से, ये ऐसे इतने नोकीले होते हैं. यहां पर क्यों नोकीले होते हैं? बिकॉज दे होल्डिंग स्मॉल एनिमल्स लाइक रैट एंड टोड एंड माइस, यानी कि चूहा, मेंढक और चूहे, चूहियां, इन सबको पकड़ने के लिए कैसे चाहिए होते हैं क्लॉज? शार्प एंड कर्व्ड क्लॉज चाहिए होते हैं. जो शार्प एंड ऐसे चाहिए आपके, शार्प एंड C-U-R-V-E-D, कर्व्ड. जो ऐसे आपके शार्प एंड कर्व्ड क्लॉज होते हैं उनको बोलते हैं हम T-A-L-O-N-S, टेलन्स. क्या बोलते हैं? टैलेंस. कौन से होते हैं क्लॉज? ये क्लॉज होते हैं जो शार्प एंड कर्व्ड होते हैं. जो शार्प एंड कर्व्ड होते हैं उसको हम बोलते हैं क्लॉज को टैलेंस. और ये किसके होते हैं? ईगल, वल्चुअर, एक्स्ट्रा. इन जिनके ईगल और वल्चुअर, इनके कैसे होते हैं? इनके शार्प होते हैं और कर्व्ड होते हैं. कैसे होते हैं इनके क्लॉज? इनके होते हैं, एक तो ये लिखा हो, देखो, शार्प एंड कर्व्ड होते हैं.
जिनसे इनका फूड क्या होता है, ये होते हैं फूड इनके रैट टोड माइस। टोड किसको बोल रहे हैं हम यहाँ पर, मेंढक को, मेंढक को टोड भी बोलते हैं। नाउ वी विल डिस्कस अबाउट क्लास ऑफ पंजे, किसके, स्क्रैचिंग, सी एस सी आर ए टी सी एच आई एन जी, स्क्रैचिंग, स्क्रैचिंग नोचना। तो जो इस तरह के बर्ड्स के होते हैं, स्क्रैचिंग बर्ड्स के जो क्लास होते हैं वो कौन से बर्ड्स के हो सकते हैं, किसको नीड है ऐसे स्क्रैचिंग क्लॉज की, आई विल शो यू। नाउ यू कैन सी ऑन योर स्क्रीन, दिस इज फॉर क्लास ऑफ हैन, मुर्गी के हैं ये क्लास। ओके, नाउ सेकेंड पिक्चर इज क्लास ऑफ पीकॉक, क्लास ऑफ पीकॉक। जो पीकॉक और हैन हैं इनके कैसे क्लॉज होते हैं, शार्प होते हैं। क्यों होते हैं, क्योंकि बिकॉज दे स्क्रैच द अर्थ टू फाइंड बरीड इंसेक्ट्स एंड सीड्स, टू फाइंड बरीड इंसेक्ट्स एंड सीड्स। हैन एंड पीकॉक, पी ई ए सी ओ सी के एस, हैंस एंड पीकॉक्स। ओके, कैसे होते हैं, शार्प, क्यों होते हैं, बिकॉज दे स्क्रैच द अर्थ, ऐसे उसको नोचते हैं, किस लिए नोचते हैं, टू फाइंड, एफ आई एन डी, फाइंड बरीड, बी यू आर आई ई डी, बरीड मीन्स कि दफन किया हुआ, दबा हुआ, बरीड इंसेक्ट्स, क्या बरीड, इंसेक्ट्स, इंसेक्ट्स एंड सीड्स, जो हम बोते हैं उनको हम ऐसे खोद के दबा देते हैं, बट दे स्क्रैच अर्थ, स्क्रैच करते हैं अर्थ को और इंसेक्ट्स और सीड्स निकाल लेते हैं। क्यों निकालते, बिकॉज ये उनका फूड है, क्या है ये उनका फूड है। नाउ वी विल टॉक अबाउट स्विमिंग birds, birds, swimming birds, swimming birds की किसके बारे में बात करेंगे, हम बात करेंगे claws के बारे में, क्योंकि हमारा topic claws है। We will discuss about claws of swimming bird. Swimming bird में कौन कौन सी birds आती हैं, Yes, duck, सबसे पहले duck याद आती है, then goose, जी डबल ओ एस ई गूज। इनके कैसे होते हैं, इनके होते हैं, मैं आपको यहाँ कोशिश करती हूँ बनाने के लिए, दिखाने के लिए, ऐसे ऐसे, ठीक है, और उसके बाद में एक पतली सी स्किन होती है यहाँ पे ऐसे, और ये डार्क होते हैं, ठीक है, नस कह लो इनके, इस तरह से होते हैं इनके। तो इन ऐसे पंजों को क्या बोलते हैं, हम बोलते हैं वेब्ड, जाल की तरह ना, वेब्ड फीट, वेब्ड फीट विच हेल्प देम टू स्विम इन वाटर, कि ये हेल्प करते हैं किसमें, स्विम करने के लिए पानी में। द फ्रंट थ्री टोज, द फ्रंट थ्री टोज एंड जॉइंट बाय स्किन, स्किन से जुड़े होते हैं, विच हेल्प देम टू पुश द वाटर वाइल स्विमिंग, किस लिए, कि जब स्विम करते हुए, तैरते हुए, ये ऐसे पानी को उसे हेल्प हो उनको पुश करने में। ओके, तो हमने क्या पढ़ा, क्लास ऑफ स्विमिंग बर्ड्स कैसे हो, कौन से होते हैं, डक और गूज के कैसे होते हैं, वेब्ड फीट होते हैं इनके, और ये इनके जॉइंट होती हैं बाय स्किन, स्किन से जुड़े हुए होते हैं। नाउ वी विल डिस्कस अबाउट, Now we will discuss about class of wading, W-A-D-I-N-G, wading birds, B-I-R-D-S. Okay, ये बर्ड, ये कौन से बर्ड्स आते हैं,
crane, crane, and then or heron. Heron walk through water. They have long legs. कैसे रहते हैं? Long legs with the spread out toes that help them to walk easily. ये इनके ऐसे बहुत ऐसे लंबे से होते हैं इनके पाँव. ये ऐसे इतने इतने चौड़े नहीं होते बेटा जितने बन गए मेरे से, बट ये ऐसे होते हैं. तो ये क्या किस लिए ऐसे होते हैं? क्योंकि बहुत लंबे लॉन्ग लेग होते हैं कि स्प्रेड आउट टोज दैट हेल्प देम टू वॉक इजीली इन मड, क्योंकि कीचड़ में रहते हैं ये. इसको क्या बोलते हैं? बगला और है ना. तो ये कैसे पानी में जब ये मिट्टी कीचड़ में चलते हैं तो इनको बहुत टफ होता है, लेकिन इनके लेग्स ऐसे होते हैं तो इनको प्रॉब्लम नहीं होती इतनी. नाउ किस लिए चलते हैं? बिकॉज दे पिक आउट फिश फ्रॉम द किससे? वॉटर. किस लिए फिश को फ्रॉम निकालते हैं बाहर? बिकॉज ईट, खाने के लिए, क्योंकि इनका भोजन है वो फिश. सो एक बार फिर से रिवाइज करवा देती हूँ. क्लास ऑफ वेडिंग बर्ड्स के बारे में पढ़ रहे थे. ये बर्ड्स होते हैं क्रेन और हेरोन. क्यों? इनके लेग्स जो होते हैं डिफरेंट होते हैं बाकी बर्ड से, बिकॉज बर्ड क्लॉज आर लॉन्ग. इनके जो बहुत लंबे होते हैं लाइक दिस. एंड फिश फ्रॉम द वॉटर, क्योंकि ये फिश को बाहर निकालते हैं. क्यों निकालते हैं? बिकॉज ऑफ खाने के लिए. उनका खाने के लिए निकालते हैं, ईट करने के लिए, क्योंकि उनका फूड है वो. नाउ वी विल टॉक अबाउट क्लास, CLAWS क्लास ऑफ किसके पंजों के बारे में बात करेंगे? क्लाइंबिंग, CLIMBING क्लाइंबिंग बर्ड्स, BIRDS क्लाइंबिंग बर्ड्स के बारे में पढ़ेंगे. क्लाइंबिंग बर्ड्स में कौन कौन आते हैं? यस, वुडपेकर, PECKER. ओके, नाउ सेकंड कौन सा पढ़ाया था आपको इन प्रीवियस लेक्चर? पैराकेट. पैराकेट वुडपेपर एंड पैराकेट आर क्लाइंबिंग बर्ड्स. दे हैव टू टोज पॉइंटिंग अपवर्ड एंड टू पॉइंटिंग डाउनवर्ड्स लाइक दिस. इनके ऐसे अपवर्ड्स एंड डाउनवर्ड्स, इनके लेग्स ऐसे होते हैं अपवर्ड एंड डाउनवर्ड्स. दे हेल्प देम टू क्लाइम एंड ग्रिप द ट्री ट्रंक. ठीक है, उसमें इनको हेल्प होता है पेड़ पे चढ़ने के लिए, ग्रिप बनाने के लिए. तना मजबूत होता है ना, उस पर ग्रिप बनाने के लिए इनके जो लेग्स हैं, इनके जो क्लास हैं, वो अपवर्ड्स होते हैं और डाउनवर्ड्स होते हैं. आई विल शो यू पिक्चर नाउ. यू कैन सी ऑन योर स्क्रीन. येस, दिस इज इन योर बुक ऑल्सो. ये आपके बुक में पिक्चर ऐसी है. ये टू जो है ये अपवर्ड्स हैं और ये टू जो है इनके डाउनवर्ड्स हैं. तो ये डाउनवर्ड्स देखो कैसे नुकीले हैं, इनसे ये ग्रिप बनाते हैं. किस लिए? पेड़ पे चढ़ने के लिए. दे हेल्प देम टू क्लाइम एंड ग्रिप द ट्री ट्रंक फर्मली, तो तने को पकड़ ग्रिप बनाने के लिए. ओके, दीज क्लास कौन से हैं? ये क्लाइंबिंग बर्ड्स के, क्लाइंबिंग बर्ड्स के. नाउ वी विल डिस्कस अबाउट नेस्ट ऑफ. नेक्स्ट टॉपिक इज नेस्ट. नेस्ट मीन्स घोंसला. वी कैन सी इन हिंदी घोंसला. घोंसला मीन्स नेस्ट. बर्ड्स हाउस, बर्ड्स हाउस. ओके, वी कैन सी ऑल्सो बर्ड्स हाउस. बर्ड्स हाउस नेस्ट, घोंसला. वी कैन सी ऑल्सो बर्ड्स हाउस. ह्यूमन नीड्स अ होम फॉर
और सेफ्टी, वो अपनी सेफ्टी के लिए घर चाहिए होता है, होल लाइफ, पूरी जिंदगी के लिए. बट बर्ड्स नीड होम टू गिव बर्थ टू देयर बेबी, वो अपने बच्चे को जन्म देने के लिए उन्हें होम चाहिए होता है. बर्थ टू देयर बेबीज, बी ए बी आई ई एस, बेबीज. बेबीज मीन्स यंग वंस, यंग वंस. ओके, दे लीव देयर, जब तक वो नेस्ट में रहते हैं, कब तक? जब तक उनके बेबीज बॉर्न नहीं हो जाते. एंड दे लर्न टू फ्लाई, लर्न टू ईट, जब तक वो लर्न, वो अपना उड़ना नहीं सीख लेते, अपने खाना खाना नहीं सीख लेते. जैसे उनके बेबीज यंग वंस खाना खाना सीख लेते हैं, उड़ना सीख लेते हैं, दे लीव देयर नेस्ट, वो अपना जो है घोंसला छोड़ देते हैं, वो पूरी जिंदगी के लिए नेस्ट नहीं बनाते हैं. ओके, नाउ वेयर दे बिल्ड, कहाँ बनाते हैं अपना ये घोंसला, बी यू आई एल टी, बिल्ड, कहाँ बनाते हैं? इन द ट्री, पेड़ पे बनाते हैं. आपने देखा होगा घर पे ट्यूबलाइट पे भी बना लेते हैं ये. एंड ओल्ड बिल्डिंग, ओल्ड बी यू आई एल डी आई एन जी, ओल्ड बिल्डिंग, ऐसी बहुत सारी जगह पे ये अपना घर बना लेते हैं, घर नेस्ट. और क्या यूज़ करते हैं? यूजिंग मटेरियल कौन सा है इनका? एम ए टी ई आर आई ए एल, यूजिंग मटेरियल वूल, वूल, ड्राई ग्रास, जी आर ए डबल एस, ग्रास. एंड कॉटन एंड थ्रेड, मीन्स कुछ भी ऐसा मिल जाए जिससे वो अपना घर बना लेते हैं. यूजिंग मटेरियल वो ड्राई ग्रास, कॉटन, थ्रेड एक्सेट्रा. एंड कहाँ बनाते हैं? वेयर दे बिल्ड, ट्री, ट्यूबलाइट, ओल्ड बिल्डिंग, वेंटिलेटर, ये ऐसे जगह पे अपना बिल्ड घर कर लेते हैं. आपने घर पे देखा होगा ना, कहीं पे आपके विंडो के ऊपर भी बना लेते हैं, कोई पुरानी बिल्डिंग होती है जहाँ कोई आता जाता नहीं है वहाँ पे भी बना लेते हैं. एंड दे कैन मेक इन ट्री ऑल्सो, पेड़ के अंदर भी घुस के पत्तों के बीच में अपना ये नेस्ट बिल्ड कर लेते हैं. नाउ लेट्स वी टॉक अबाउट वीवर्स बर्ड्स नेस्ट. नाउ यू कैन सी ऑन योर स्क्रीन, इट्स वीवर्स बर्ड्स नेस्ट. ये वीवर्स बर्ड्स नेस्ट है. दिस बर्ड यूज इट्स बीक टू वीवर द नेस्ट यूजिंग ड्राई स्ट्रिप्स. ये सूखी जो स्ट्रिप्स हैं किसकी? ऑफ पाम लीव्स, पाम लीव्स की टहनियों से ये अपना नेस्ट बनाते हैं. दिस नेस्ट स्वेज इन एयर, ये हवा में बना हुआ होता है, हैंग लटका हुआ होता है डाउन नीचे की तरफ फ्रॉम द ट्री, ट्री पेड़ में. आप देख रहे होंगे यहाँ पर बर्ड्स मेक एंट्रेंस फ्रॉम द लोअर एंड, यहाँ नीचे से एंटर करते हैं. नाउ यू कैन सी हियर, हियर, ओके. एंड द किसका है ये? वीवर्स बर्ड्स नेस्ट, वीवर्स बर्ड्स नेस्ट. किससे बनाते हैं? पाम लीव से. किससे बनाते हैं? पाम लीव से. और इसकी एंटेनेंस कहाँ से होती है? फ्रॉम लोअर एंड, यहाँ एंड में जो है लोअर, नीचे से एंटेनेंस होती है. और ये कहाँ होता है? ये हैंग हो रहा है, लटका हुआ होता है नीचे की तरफ, ओके, कहीं रखा नहीं हुआ होता. नाउ वी विल टॉक अबाउट टेलर्स बर्ड नेस्ट. Now you can see, this is Taylor's bird's nest. It is nice to see. इसको पिक्चर में इतना अच्छा देखने को नहीं मिल रहा, बट ये बहुत अच्छा होता है देखने में. आप यकीन भी नहीं कर पाओगे कि बर्ड्स ने बनाया है. We will discuss about T-A-I-L-O-R, Taylor birds, B-I-R-D-S, bird's nest. बर्ड्स का हम नेस्ट, एन ई एस टी, नेस्ट. अगर यहाँ मैम लिख देती एन ई एक्स टी, नेक्स्ट मीन्स
नेक्स्ट मीन्स दूसरा, मीन्स की इसके बाद, जैसे बोलते हैं कि ये नेक्स्ट में, इसके आगे, इसके बाद, ये हो जाता है। यहाँ सिर्फ एस अगर आ जाएगा तो आपका ये बर्ड का घर बन जाएगा, नेस्ट बन जाएगा, घोंसला। ओके, ये चीज ध्यान देना, NEST, नेस्ट। नाउ ये देखने में, मैंने जैसे बताया आपको, जो टेलर बर्ड का होता है नाइस होता है, एंड स्विंग द लीव्स टुगेदर, किससे क्या होता है, लीव्स पत्तों से, एंड विथ थ्रेड ऑफ कॉटन वूल, जो है लीव्स को ऐसे सिला हुआ होता है, किससे, कॉटन से, वूल उसमें यूज की हुई होती है, और ऐसे लगता है जैसे थ्रेड से किसी ने सिला है इसको, टेलर की तरह यूज करके पत्तों का, तो बिल्कुल ऐसा लगता है, तभी इस का जो है हम टेलर बर्ड्स नेस्ट बोलते हैं, इस हम घोंसले को टेलर बर्ड्स नेस्ट बोलते हैं। ये जो होते हैं ये कैसे, क्या हमें, मतलब इनका क्या बेनिफिट है इस वाले टेलर बर्ड्स नेस्ट का, ये वार्म कर रखते हैं, गर्म रखते हैं, विद किससे गर्म रहते हैं, क्योंकि सूखी घास होती है, GRASS, ग्रास, एंड कॉटन यूज करते हैं इसके अंदर, वूल भी यूज करते हैं इसके अंदर, ये जो टेलर बर्ड्स हैं नेस्ट, इसमें सूखी घास होती है, कॉटन होती है, वूल होती है, और ऐसे लगता है जैसे धागे से सील रखा हो, सो दैट्स व्हाई वी कॉल्ड टेलर बर्ड्स नेस्ट। नाउ वी विल टॉक अबाउट वुड पैकर, PECKER, पैकर्स, एस यहाँ पे अगर लग जाता है तो क्या हो जाता है उसका, ठीक है, वुड पैकर्स का, किसके बारे में बात कर रहे हैं हम, नेस्ट के बारे में, किसके बारे में बात कर रहे हैं, नेस्ट के बारे में। इनके जो वुड पैकर्स नेस्ट हैं, विद इट्स स्ट्रॉन्ग बीक डिग अ होल इन द ट्रंक ऑफ अ ट्री, ये ट्री का जैसे तना है इसमें ऐसा होल कर लेते हैं ये लोग, और इसके अंदर ही अपने एग्स को रखते हैं, इतना बड़ा ये होल करके अपना पेड़ के अंदर घर बनाते हैं, किससे, क्योंकि इनकी जो बीक्स होती है वो बहुत स्ट्रॉन्ग होती है, उसको ऐसे टक टक करके ये इतना बड़ा होल कर लेते हैं कि उसके अंदर अपना उसमें रह सकते हैं ये। ओके, ये जो है लकड़ी, ये इनके अंडों को गर्माहट भी देती है। ओके, द वुड पेपर विद इट स्ट्रॉन्ग बीक्स डिग अ होल इन द ट्रंक ऑफ अ ट्री, ट्रंक मीन्स तने में, इट मेक इट हॉलो एंड स्पेसियस टू अकोमोडेट द एग्स, एग को सुरक्षित यहाँ पे रख सके, द वुड शेविंग एंड चिप्स कीप द नेस्ट वार्म, और जो ये लकड़ी है ये जो है गर्म रखती है, गर्माहट रखती है उसके अंडों के लिए। ओके, नाउ वी विल टॉक अबाउट, वी विल टॉक अबाउट वल्चर नेस्ट, दिस बर्ड ऑफ प्रे मेक अ बिग नेस्ट इन अ टॉल ट्री, द नेस्ट इज बिगर लाइक अ शैलो बाउल, ऐसे इनका जैसे ये कटोरा है, ठीक है, ये उल्टा लगता है कि इनका बाउल जो ऐसे आपका बाउल होता है ना, ये लगता है उल्टा कि इस ऐसे इनका नेस्ट होता है जिसके अंदर ये अपना घर बनाते हैं, टू प्रेक अ बिग नेस्ट इन अ टॉल ट्री, एक लंबे पेड़ के आपको इनका जो है नेस्ट आसानी से देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि ये सिटी के अंदर या कुछ ऐसे जगह रहते ही नहीं है। नाउ वी विल टॉक अबाउट पेंगुइन्स नेस्ट, इनके जो नेस्ट होते हैं वो इनसे पत्तों से, टहनियों से नहीं होते, क्योंकि ये रहते हैं कहाँ पे रहते हैं, कोल्ड एरिया में, कोल्ड फ्रीजिंग प्लेस, PLACE,
cold freezing place. They cannot find twigs or leaves, so they collect some pebbles to make their nest. Some pebbles को इकट्ठा करते हैं अपना nest बनाने के लिए, क्योंकि इनको पत्ते और टहनियाँ मिलती नहीं है. Now we will talk about kingfisher. King, king, fishers, kingfisher's nest, nest. Nest. Kingfisher borrow a hole on the bank of a river. जो नदी का किनारा होता है उसके पास में एक होल छेद की तरह कर लेता है और उसी के अंदर वो अपना घर बना लेता है. Now we will talk about next topic is PARENTAL, parental care. Now we will talk about parental care. Crows and cuckoo, quail, CUCKOO, cuckoo. Okay, crow and cuckoo eggs look like a same. ये देखने में same होते हैं, इनके egg जो हैं same होते हैं. So, cuckoo never makes its nest. वो कभी अपना घोंसला नहीं बनाती. Its nest, she lays her egg in a crow's nest. वो ये जो cuckoo है ये अपना घोंसला कभी नहीं बनाती. ये जो है egg है crow's के nest में रख देती है और crow को पता नहीं चलता, क्योंकि because eggs are same look like. वो ये egg जो है वो देखने में एक जैसे लगते हैं. Then he comes to know, जब क्रो को कब पता चलता है, when जब उसमें से एग ब्रेक होता है और उसमें से छोटी छोटी कुकू बाहर निकलती हैं और ग्रो करती हैं. Then he recognized कि ये तो क्रो नहीं है, कुकू है. Now we will discuss about migration. Okay, migration. Migration is, okay, you can understand like many birds fly from one place to another. जैसे हम लोग गर्मियों में ट्रिप करते हैं, एक जगह से जब हमें गर्मी लगती है हम दूसरी जगह जाते हैं, क्योंकि हम बिकॉज ऑफ वेदर, क्योंकि हमें गर्मी लगती है. ऐसे ही when the birds feel उन्हें गर्मी लगती है या फिर उन्हें खाना जो भोजन वहाँ पर नहीं मिलता है, they can fly one place to another, skip stream condition and to breed. Their long journey are called migration. किसको बोलते हैं long journey को, long L-O-N-G, G-O-U-R-N-E-Y, long journey किसकी, birds की. क्या बोलते हैं migration. और इस migration का एक आपको एक चीज़ और बताऊँ कि इस माइग्रेशन का चैंपियन मींस जो सबसे लंबी जर्नी तय करता है उस बर्ड का नाम है ARCTIC, आर्टिक टर्न, TERN, आर्टिक टर्न. ये एक बर्ड है जो बहुत लॉन्ग जर्नी तय करता है. ये नॉर्थ पोल से साउथ पोल जाता है ड्यूरिंग समर, नॉर्थ पोल से साउथ पोल. And when it in winter in North Pole, ठीक है, it flies all the way to South Pole and then return back to North Pole in summer. Summer में कहाँ पे होता है, in summer, SUMMER, summer में कहाँ पे होता है, North Pole, NORTH, North POLE, Pole. Now you can see, okay. Now in winter, WINTER, winter. In winter में क्या होता है ये, in winter south pole, SOUTH, south pole. Okay, in कौन होता है, आर्टिक टर्न. और ये जो लॉन्ग जर्नी तय करता है नॉर्थ पोल से साउथ पोल उसको बोलते हैं माइग्रेशन. उसको क्या बोलते हैं, माइग्रेशन. एंड वन मोर थिंग आई विल टेल यू, who study about bird means the study of bird, study of birds
उसको बोलते हैं ओ आर एन आई टी एच ओ एल ओ जी आई, ऑर्निथोलॉजी। जो पर्सन स्टडी की है जिसने, वो उसको बोलते हैं ऑर्थिनोलॉजिस्ट। ठीक है, मीन स्पेलिंग हो जाएगी ओ आर एन आई टी एच ओ एल ओ जी आई एस टी, ऑर्थोनोलॉजिस्ट। कौन हो जाएगी? जो आदमी पढ़ता है, ठीक है, और उसकी स्टडी को बोलते हैं ऑर्थोनोलॉजी। किसकी? स्टडी ऑफ बर्ड की। जिसने ये जो फेमस है हमारा, उसका नाम है डॉक्टर सलीम अली। ओके, नाउ फास्टली ओपन योर बुक। ओके, नाउ हियर इट्स योर बुक। विच इज़ नोन एज अ बर्ड ऑफ प्रे? कौन है? वल्चुअर। एंड सेकेंड इज स्पैरो। स्पैरो एंड पिजन आर ग्रेन ईटर। कौन से ईटर्स हैं? ग्रेन ईटर्स। नाउ टर्न योर पेज। विच बर्ड हैज वेब्ड नेस्ट? किसके होते हैं? पैराकिट के। नाउ टिक हियर। नाउ विच ऑफ द फॉलोइंग इज अ फ्लाइटलेस बर्ड? कौन सी है? ऑस्ट्रिच। कौन सी है? ऑस्ट्रिच। नाउ वी विल डू क्वेश्चन आंसर। सो ओपन योर नोटबुक। Now, here write down date in second, day, day, and here, no, now first you have to write here lesson, which lesson is number 5, and what was the name? Kya name tha iska? BIRDS birds। हम किसके बारे में पढ़ रहे थे? birds के बारे में। Now here write down CW। Whenever you do this work with me, जब भी आप इस काम को मेरे साथ में करते हैं तो you have to write here class work। Okay? Now आज हम क्या करेंगे? Question answer। Now you have to write questions then slash answer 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 question answer। Now you have to write neat and clean on in your notebook। सुंदर सुंदर काम करेंगे अपने notebook में। Now write down question 1। Question is what? WHAT, what? Kinds, KINDS, kinds of, FEATHER, feathers, DO, do, THE, the, BIRD, as birds have, HAVE, have। Now answer is, bit of, do fastly, जल्दी करो। कितने feathers पढ़े थे हमने? Yes, there are, THERE, there, ARE, are, three types, THREE, three types। How many types? Three types of, फर्स्ट, यस, रिकॉल इट, याद कीजिए, डाउन फीदर, डी ओ डब्ल्यू एन डाउन, एफ ई ए टी एच ई आर, डाउन फीदर। नाउ यू कैन सी। ओके, नाउ सेकेंड इज, सेकेंड क्या था? बॉडी फीदर, बी ओ डी वाई बॉडी, एफ ई ए टी एच ई आर। ओके, नाउ थर्ड वन इज फ्लाइट, एफ एल आई जी एस टी, फ्लाइट फीदर। नाउ राइट डाउन क्वेश्चन नंबर 2। क्वेश्चन नंबर 2 इज व्हाट आर द, व्हाट आर द टू movement। Now turn your page। Movement of wings, WINGS। Suppose question आपको नहीं समझ में आ रहा तो you can see in your book also। आप book में भी आप देख सकते हैं। Okay, wings of birds, BIR D S birds in flight, FLIGST। Question is what are the two movement of
विंग्स ऑफ बर्ड्स इन फ्लाइट, कौन सी टू मूवमेंट वो उड़ने में करते हैं? द आंसर इज फर्स्ट इज अपस्ट्रोक, UPSTROKE, अपस्ट्रोक, एंड सेकेंड इज डाउन स्ट्रोक, DOWN, डाउन स्ट्रोक, STROKE. सो क्वेश्चन इज व्हाट आर द टू मूवमेंट ऑफ विंग्स ऑफ बर्ड्स इन फ्लाइट, अपस्ट्रोक एंड डाउन स्ट्रोक. एंड द फर्स्ट क्वेश्चन इज व्हाट काइंड ऑफ फीदर डू द बर्ड्स हैव. देयर आर थ्री टाइप्स ऑफ, कौन कौन से पढ़े थे हमने? यस, डाउन फीदर, बॉडी फीदर एंड फ्लाइट फीदर. डाउन फीदर, बॉडी फीदर, फ्लाइट फीदर्स, दीज आर योर फीदर्स थ्री टाइप. ये थ्री टाइप्स फीदर हैं. एंड दीज योर, दिस इज योर क्लास वर्क एंड होमवर्क. आपका होमवर्क भी है, क्लास वर्क भी है, आपको इसको याद करके लिखना है. एंड इन योर बुक यू हैव टू डू फिल इन द ब्लैंक्स. नाउ यू कैन सी बी पार्ट. ओके, बी पार्ट यू हैव टू डू इन योर बुक. आई हैव ऑलरेडी टॉट यू होल चैप्टर, मैं पूरा चैप्टर पढ़ा चुकी हूँ. सो तो आप यू हैव टू डू योर सेल्फ, किसी की हेल्प नहीं लेनी है, कोई बात नहीं, गलती हो जाती है तो, बट यू हैव टू डू योर सेल्फ दिस क्वेश्चन बी पार्ट. चूज द करेक्ट वर्ड फ्रॉम द गिवन बॉक्स एंड फिल इन द ब्लैंक्स. सो फर्स्ट इज फीदर हेल्प द बर्ड्स टू फ्लाई, फीदर्स जो हैं कौन सा फीदर है जो उड़ने में मदद करता है. सेकेंड इज अ बोरो फॉर होल ऑन द बैंक ऑफ अ रिवर, जो कौन सा बर्ड है जो बैंक किनारे नदी के किनारे होल बना के रहता है. द थर्ड इज हैज अ स्ट्रॉन्ग चीजल शेप बीक, किसकी चीजल, छेनी जैसी शेप की बीक होती है. नेक्स्ट इज क्रो एंड स्पैरो आर डैश बर्ड, कौन से बर्ड हैं ये. नेक्स्ट इज द फिट हेल्प गूज टू स्विम इन वाटर, कौन से ऐसे उनके डक के और गूज के कौन से फिट थे जो पानी में तैरने में उन्हें हेल्प करते थे. सो यू हैव टू डू योर सेल्फ फिल इन द ब्लैंक्स, एंड फर्स्ट यू हैव टू लर्न क्वेश्चन आंसर एंड देन राइट डाउन इन योर नोटबुक. सो नाउ सब्सक्राइब दिस चैनल इफ यू लाइक माई वीडियो, इज इट इन दिस लेक्चर. सो थैंक यू, गुड बाय.